रियलमी वाले तो बेकार में बदनाम है भाई, सस्ते नशे तो लगता है वीवो वाले करते हैं। क्या हुई? बताता हूँ क्या हुई। कुछ दिनों से वीवो ने घिसे पिटे हुए फोन लॉन्च करके पैसा तो अच्छा खासा कमा लिया, लेकिन इन्होंने हाल ही में एक फोन लॉन्च किया है जिसका लुक देखने के बाद आप बोलोगे बाबू बाबू, लेकिन जब आप इसके अंदर का माल मसाला देखोगे तो बोलोगे फोन का नाम है Vivo V29e। इस फोन में 27,000 रुपए में 15,000 वाला प्रोसेसर दे रखा है, जो कि इस प्राइस पे किसी भी काम का नहीं है। हाँ, इसकी कप डिस्प्ले काफी अच्छी है और कैमरा भी काफी तगड़ा है। और हाँ, वो लाइक बटन फोन